हेलो गाइस, मैं हूं गुलाम सादिक फ्रॉम गुलाम सादिक मोटो। और आज की जो वीडियो ये पिछला व्हील डिस्प्ले के ऊपर है। जैसे आप ये देख रहे हैं कि ये प्लेट जो है हल्का बबलिंग कर रहा है, जिसकी वजह से आवाज़ आ रही है ब्रेक में। और ऐसा इशू आपको तब भी आएगा जब इसका मेन एक्सल बैंड होगा। और भी ऐसी छोटी छोटी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।